हमें हिचकी क्यों आती है? मुझे पता है कि हमारी क्रश एक्स या फिर वो याद करती है, मगर ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। तो फिर हिचकी क्यों आती है? दरअसल हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नामी मसल होता है और ये ऊपर नीचे होता है जब हम लेते हैं सांस, ताकि लंग्स को जगह मिल सके रिलैक्स होने के लिए। मगर जब हम जल्दी जल्दी ठूंसते हैं खाना और ठूंसते हैं और फिर और ठूंसते हैं खाना, तो पेट में जगह ही नहीं बचती और वो फूल जाता है। इसी वजह से डायफ्राम को जगह ही नहीं मिलती सही तरह मूव होने के लिए, और डायफ्राम अजीब तरह से अपना काम परफॉर्म करता है और लंग्स भी सही तरह अपना काम नहीं करते। और इसी वजह से हमारे गले में मौजूद एक मसल जो कि सांस लेते और छोड़ते वक्त खुलता और बंद होता है, इसे लकवा मार जाता है, जिस वजह से हमें आती है।